हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। तो देखिपे मु गोटे सुंदर लोकेशन को पहुँची जाइए गोटे ब्लॉग बनायापाई आउ शॉर्ट वीडियो बनायापाई। आज मु समय पाई तो जेपरिक मु हाथ छड़ा करने चाहेनी। तो देखो केते सुंदर जगह आउ जो वर्षा ये जो लघुचाप होता लघुचाप वर्षा पाग को आउ जो गछलता केते सुंदर देखा जाउछि। देखो आउ पूरा केते दुकान अच्छी देखो आउ ये आमर जो गछ ए साइड्रे भी गछ आर साइड्रे भी गछ मझे रास्ता। तो ये बनवाई भल हम बोली मुझे पहुँची जाइए जगह को। आपण मैंने तो मो वीडियो देखी थे अनेक किसी वीडियो ब्लॉग रील्स सबुरे देखी थे जे केते सुंदर मु ये जगह सब रील्स बनई ब्लॉग बनई। आपण मैंने भी आश्चर्य हे जे कौ जगह किंतु कमेंट रे मते कहिबे निश्चित जे कौ जगह बोली कौ लोकेशन। बहुत सुंदर लोकेशन। आपण मैंने भी थोड़े आसतु आउ एठी वीडियो किसी रील्स करंतु। आपण माने भी जानी पारिबे ए जगह को देखि आपण माने भी अनुभव करि पारिबे जे ये केते सुंदर जगह। मत तो बहुत बढ़िया लागे। मु सेति पई ये जगह को केबे मिस करेनी। ए वर्षा लघुचाप लगातार माने राती माने वर्षा माने सब बडे लागि रहिला सेति पई मु जमा भी आसी पार नथली। तो आज आसी आउ एठी किछि मो वीडियो कैप्चर करके आपण मानको मु देखैली। आपण माने कहिबे ए जगहटा केते सुंदर लागुची कमेंट रे जणाइबे। जमा भी बोलिबेनी कमेंट करिया पई आपण माने तो कमेंट करना। तो ठीक अछि ये देखिपे केते सुंदर देखो पूरा रास्ताटा केमती कलरफुल देखा जाउछि। पूरा गछ सबुज वर्ण केते सुंदर लगुच पूरा मस्त लगुच लोकेशनटा। यही लोकेशन रे मु वीडियो बनाए। आपण माने जो भी मोर यूट्यूब हो माने जो भी रील्स आउ ब्लॉग देखी थे सेगा सबू आमर यही जगह यही लोकेशन। किंतु मत प्रॉब्लम करुँच वर्षा कहीं ये जो लघुचाप अच्छी आमर किसी दिन से पूरा पानी चारिआडे भर्ती हो जाए कौआड़े भी गई होनी। आउ मॉर्निंग रे टिके रास्ता फांका थिला बोली मु आसिकी किछिटा वीडियो मु अपलोड करि पाउछि। तो देखंतु ए जो रास्ता एपटे भी मु वीडियो बनैछि आउ बहुत प्रकार गछ भी अछि एठी किंतु सबू माने मु कोनोसी जगह मिस करिनी। तो ये आमर भिडियो बनवाई मुझे आसी किंतु भिडियो ये बनई होनी कहीं ये लोक मैंने कहते एठिकार लोक आखपाखर लोक मैंने कहते कि ये काली हाथी बाहरी प्रबल भिड़ थी राति भी माने दिन में भी बाहर तेने चिंता करूँ केते रिस्कफुल। आपण मैंने तो मो वीडियो देखिए जानीपे जे केते रिस्क अच्छी वीडियो बनइबारे। खाली टिके एमती शॉर्ट वीडियो किंबा रील्स बनईदेले ब्लॉग बनईदेले जे आपण मैंने भाविबे जे ना बहुत सहज हो जाउछि किंतु प्रकृतर सैया नुह। कहीं ब्लॉग बनाते कि छोट रील्स बनाते जहाँ भी बनाते माने जहाँ भी बनातु कि बहुत रिस्क बहुत कष्ट किसी परिश्रम न कले कौन फल मिल कि कहुए परा परिश्रम फल मीठा। तो देखो मु भी परिश्रम कर चलती किंतु आपण मैंने टिके सब्सक्राइब करदेबे मोर चैनल टाकू कहीं सब्सक्राइब के करूना खाली वीडियो जहाँ देखी दौरान। केते माने मेहनत केते कष्ट कले जाइए ये जगह को पहुँची पार्टी किंतु सब प्रोब्लेम थी भी माने किछिरा निजर परिश्रम कि निजर टैलेंट देखापी सुजोग मिलती मु धन्यवाद देवी आपण मानक भी। कहीं आपण मानकर भल पाइबा जो मुझे बाट आगे आसी आहरी आग को जीवी आपण मानक भल भल नुआ नुआ कंटेंट सब आसिक पहुँची जाइए मोर लोकेशन जो रील्स बनैबी कि ब्लॉग बनैबी लोकेशन केते शाड़ गछ सब माने लोकटा सब शाड़ गछ रील्स बनैबी आमर जो अच्छी वीडियो सब मैंने आप सब देखी सेयार करी आप मोर यूट्यूब देखिए यूट्यूब चैनल ब्लॉग बनाऊँगी। तो यहाँ हूँ से गछ आते सीनरी मतलब कमेंट ब्लॉग मिनी ब्लॉग भल लगुव ताले लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करने जमा भी भूलें। रहुची जय जगन्नाथ।